नमस्कार दोस्तों, मैं अभिजीत आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल मास्टरमाइंड टेक में। दोस्तों, हमारी जो डीज़ल कार होती है वो बहुत सी बार ऐसा होता है कि वो स्टार्ट ही नहीं होती, मतलब स्टार्टर वगैरह जो क्रैंकिंग होता है वो होता है, लेकिन इंजन हमारा स्टार्ट नहीं हो पाता। तो इस कंडीशन में स्टेप बाय स्टेप क्या-क्या चेक करना है और ये जो प्रॉब्लम है स्टार्टिंग का, स्टार्ट ना होने का गाड़ी वो कैसे चालू करें और ये जो प्रॉब्लम है स्टार्टिंग का वो कैसे दूर करें, ये इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। अभी देखो, ये हुंडई की एक्सेंट गाड़ी है। मतलब जितनी भी गाड़ी है डीजल गाड़ी में प्रोसेस सेम रहेगी। तो सबसे पहले आपको देखना है चाबी चालू करके टैंक में जो पंप होता है वो चालू हो रहा है क्या। तो इस गाड़ी में टैंक में पंप है नहीं, कुछ कुछ गाड़ी में होता है, लेकिन प्रोसेस के हिसाब से देखना है। नहीं है तो क्या करना है वो भी बताऊंगा मैं। तो सबसे पहले आपको दिखाता हूँ कंडीशन क्या हो रही है। ये देखो, क्रैंकिंग ले रही है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही। ठीक है। दूसरी चीज है, ये इधर ये चाबी की लाइट है। कुछ गाड़ियों में चाबी की इमोबिलाइजर की लाइट होती है, वो रहती है चालू। तो ठीक है। तो इसमें ये लाइट जा रही है, मतलब इसमें कुछ दिक्कत नहीं। मैं जैसे क्रैंकिंग करता हूँ लाइट जाएगी, देखो। ये देखो, चेक इंजन लाइट भी जा रही है। ठीक है। उसके बाद हमारा जो ईसीयू है या फिर क्रैंक पोजीशन सेंसर है वो चालू है या नहीं है वो चेक करने के लिए आरपीएम का कांटा जो है ना वो दिख रहा है, देखना है उठ रहा है क्या थोड़ा भी। ठीक है। ये देखो, तो आरपीएम का कांटा उठ रहा है, मतलब हमारे ईसीयू में या फिर ईसीयू का फ्यूज, ईसीयू का रिले है, उसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं। क्रैंक पोजीशन सेंसर है, उसमें भी कुछ प्रॉब्लम नहीं है। तो इतना पता हो गया। तो अभी जो प्रॉब्लम है वो हमारा जो फ्यूल सिस्टम है उसमें हो सकता है। तो जिन गाड़ियों में टैंक में पंप नहीं होता उसमें इस तरह का हैंड पंप होता है। ये ऐसे प्रेस करके देखना है। ये देखो, ये प्रॉपरली मतलब हार्ड आ रहा है। इधर से एयर भी निकाल के देखते हैं चाहिए तो। ये देखो, ये पाइप निकालूंगा ना तो डीजल आ जाएगा बाहर। ये देखो, तो ऐसा डीजल आ रहा है और पंप मारने के बाद भी डीजल आ रहा है, मतलब डीजल में एयर नहीं है, कुछ नहीं है। डीजल भी टैंक है, मतलब हाफ टैंक से ज्यादा है। तो ये सारी चीजें अगर एयर है तो अभी दिख जाती है हमें, जब डीजल हम निकालते थे। तो एयर है, डीजल नहीं आ रहा है, तो वो मैंने कैप निकाली। वैसे कैप होते हैं कुछ गाड़ी में, स्क्रू होता है, स्क्रू लूज करके पंप मारना है हाथ से जब तक डीजल ना आए। तो इसमें तो एयर की समस्या है नहीं, डीजल भी प्रॉपर है। और अगर टैंक में पंप है वो घूमने का आवाज नहीं आ रहा है तो उसका रिले चेक करना है, फ्यूज चेक करना है। ठीक है, इतना कर सकते हो। इसके बाद आरपीएम का कांटा हिल नहीं रहा है जैसे इसका हिल रहा है, तो समझ जाना है कि ईसीयू रिलेटेड, ईसीयू का फ्यूज है उसमें प्रॉब्लम है या फिर क्रैंक पोजीशन सेंसर में वगैरह प्रॉब्लम है। तो हम जब कार का काम करते हैं तो कार में सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ होती है वो कार के पार्ट। और बहुत सी बार मार्केट में कार के पार्ट मिलना मुश्किल होता है और ओरिजिनल जेन्युइन पार्ट मिलते नहीं, और मिलते हैं तो काफ़ी महंगे मिलते हैं। तो इसमें हम जो कार के पार्ट मंगाते हैं वो बुडमू से मंगाते हैं। बुडमू एक ऐसा ऐप है जिस ऐप की मदद से आप घर बैठे बैठे किसी भी कार का कोई भी स्पेयर पार्ट मंगा सकते हो। इस ऐप पे आप कई सारे फीचर मिल जाते हैं, जैसे कि आप अपने कार का ओईएम कैटलॉग देख सकते हो, उसमें कौन सा पार्ट किधर लगाया है, उसका पार्ट नंबर क्या है, उसकी प्राइस क्या है, ये देख सकते हो। और आपको चाहिए तो परचेस कर सकते हो। परचेस करने के बाद मोस्टली जितने भी पार्ट है 5 दिन के अंदर आपको डिलीवर हो जाते हैं। और डिलीवर हो जाने के बाद भी आपको वो पार्ट नहीं चाहिए, नहीं बैठ रहा है, तो 10 दिन के अंदर उसको रिटर्न करके आप अपना रिफंड ले सकते हो। तो बुडमो ऐप काफ़ी कमाल का ऐप है। इस ऐप पे आपको जेन्युइन चाहिए तो जेन्युइन भी मिल जाते हैं, आफ्टर मार्केट चाहिए, ओईएस चाहिए, तो मतलब जितने भी पार्ट है वो सारे आपको बुडमो पे मिल जाते हैं। तो इस ऐप की लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, उनकी वेबसाइट भी है, उसकी भी लिंक है, वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। तो इतनी सारी चीजें ओके, फिर भी चालू नहीं हो रही है। तो इसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट है वो फ्यूल का प्रेशर हमें चेक करना है। फ्यूल का प्रेशर चेक करने के लिए आपको स्कैनर चाहिए। तो ये मैंने एक्सटोल का स्कैनर कनेक्ट किया है। ठीक है। तो अभी हमें जाना है हुंडई में। हुंडई हुंडई किधर गया? हाँ, हुंडई। ठीक है, हुंडई में जाना है। फॉल्ट कोड देखना है सबसे पहले, कुछ फॉल्ट कोड है क्या। तो फॉल्ट कोड देखेंगे सबसे पहले। ये हो रहा है, मतलब गाड़ी कौन सी है वो पता कर रहा है, विंड स्कैन करना है। ठीक है, होने देते हैं। तो अभी इसमें एक्सेलरेट कर लिया। अभी हमें जाना है इंजन कंट्रोल में। ठीक है, रीड फॉल्ट कोड। तो ये एयर मास सेंसर का हमने निकाला था, इसके लिए। ठीक है, ये क्लियर कर देता हूँ। ठीक है। तो फॉल्ट कोड से कुछ नहीं हो रहा, जो एयर मास सेंसर का जो फॉल्ट कोड है उसके कारण बंद नहीं पड़ती गाड़ी, तो उस पर नहीं जाना है। तो अभी सब हो गया, अभी फॉल्ट कोड भी कुछ नहीं, सारी चीज़ें एकदम प्रॉपर काम करती है। तब सबसे इम्पोर्टेंट है लाइव डाटा देखना। तो लाइव डाटा में जाते हैं हम, और इधर हम फ्यूल प्रेशर देखेंगे और रेल प्रेशर। ठीक है, तो ये कस्टम कर देते हैं ये दोनों चीजें। ये फ्यूल प्रेशर या रेल प्रेशर 200 या 230 बार के आगे जाना है, आगे जाना चाहिए। ठीक है। तो अभी देखते हैं, क्रैंकिंग करता हूँ, बढ़ना चाहिए और 200 के आसपास जाना चाहिए।
तो एचपीए में है ये जो डिजिट है ना 39 वगैरह, मतलब 39-40 बार के आसपास ही जा रहा है, उसके ऊपर नहीं जा रहा है। एचपीए में है तो जो पहले जो दो डिजिट है ना वो ले लो, उसमें बार का आइडिया आ जाएगा आपको। ये देखो 39-49 के आसपास ही जा रहा है। ठीक है, तो क्लियर हो गया कि प्रेशर नहीं बन रहा है। प्रेशर नहीं बन रहा है, एक तो हाई प्रेशर पंप का प्रॉब्लम हो सकता है। ठीक है, हाई प्रेशर पंप से फ्यूल आ रहा है क्या देखना है हमें। तो इंजेक्टर का एक हम पाइप जिधर लगता है वो लूज करेंगे और क्रैंकिंग करेंगे, डीजल आ रहा है क्या देखेंगे। डीजल अगर आ रहा है थोड़ा भी तो हमारा पंप वगैरह सब ओके है। ठीक है, मैं क्रैंकिंग करता हूँ, देखना डीजल आ रहा है क्या। ठीक है, डीजल आ गया मतलब हमारा हाई प्रेशर पंप भी ओके है। तो बोल्ट मैंने टाइट कर दिया है एकदम प्रॉपरली। ठीक है, तो अभी हमारा डाउट जाता है सिर्फ इंजेक्टर के ऊपर। इंजेक्टर में क्या होता है, ये जो लाइन हमने खोली वो इनलेट लाइन है, यहाँ से डीजल इंजेक्टर में जाता है और इंजेक्टर हमारे कंबशन चेंबर में स्प्रे करता है वो, और बचा हुआ है वो बाहर आता है, रिटर्न जाता है फिर से टैंक में। अगर कुछ इंजेक्टर में प्रॉब्लम आ गया, इंजेक्टर डायरेक्ट हो गया, पूरा जो फ्यूल है वो रिटर्न भेजने लगा, तो प्रेशर बनेगा नहीं, सारा रिटर्न में जाएगा। तो वो अभी चेक करना है। तो अभी ये देखो, ये इस तरह का रिटर्न पाइप लगा होता है। ये देखो ये तीनों इंजेक्टर का रिटर्न पाइप है ना, वो मैं निकाल देता हूँ। ठीक है, तो जो इंजेक्टर मतलब रिटर्न है खराब है ना, उसका पूरा मतलब इधर से फ्लो दिखेगा, इधर से दिखना नहीं चाहिए, एकदम कम क्वांटिटी में आना चाहिए। अगर ज्यादा क्वांटिटी में आ रहा है तो इंजेक्टर हमारा खराब है। अभी मैं क्रैंकिंग करता हूँ। तो 2 नंबर से जितना आ रहा है ना, तो इतना नहीं आना चाहिए। जो भी प्रेशर नहीं बन रहा था, तो इसी कारण इधर से लीक हो रहा था, मतलब रिटर्न जा रहा था, इसके कारण प्रेशर नहीं बन रहा था। तो ये फॉल्ट हमें मिल गया। तो अभी 2 नंबर के इंजेक्टर है वो खोलेंगे हम और इसको रिपेयर करेंगे। ठीक है, 2 इंजेक्टर है ये एकदम प्रॉपर है, ऐसे होने चाहिए। तो इतनी सारी चीजें आप चेक करोगे ना तो 100% कहीं ना कहीं आपको प्रॉब्लम मिल जाएगा और आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। तो अभी ये मैं इंजेक्टर है ये खोल देता हूँ। अभी देखो इंजेक्टर हमारा प्रॉपरली मतलब रिपेयर करके आया है, रिपेयर किया। ठीक है, और लगा दिया पूरा प्रॉपरली जैसा था वैसा। ठीक है, तो इंजेक्टर में जब रिटर्न होता है इंजेक्टर, तो ये देखो ये कंट्रोल वॉल्व होता है, मतलब जैसा हमारे केस में हुआ था ना, पूरा रिटर्न सिल फ्लो आ रहा आया था। तो ये जो कंट्रोल वॉल्व होता है मोस्टली यही जाता है, तो इसके कारण ये रिटर्न देता है। तो इसमें अभी वॉल्व वगैरह नया डाला है, और अभी मैं आपको गाड़ी चालू करके दिखाता हूँ, तो आपको आइडिया आ जाएगा कितना होता है रिटर्न फ्लो। ठीक है, तो क्या हुआ था पहले, प्रेशर ही बढ़ नहीं रहा था, तो इसके लिए पूरा रिलीज हो रहा था, दोनों में से जरा भी नहीं आ रहा था। ठीक है, तो थोड़ा थोड़ा आना चाहिए। ठीक है, तो अभी चालू करके दिखाता हूँ कितना आना चाहिए। चालू करो। ये देखो एकदम प्रॉपरली गाड़ी स्टार्ट है, और ये देखो कितना आना चाहिए। ये देखो। ठीक है, बंद करो। तो इस तरीके से अगर गाड़ी में स्टार्टिंग प्रॉब्लम है तो इतनी सारी जो चीज़ें हैं वो चेक करनी पड़ती है। और जो भी मैंने चीज़ें बताई है उसमें आपकी कार बंद पड़ गई है, तो एक ना एक प्रॉब्लम ज़रूर आपको मिलेगा, और उस तरीके से आप उसको सॉल्व भी कर सकते हो। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ ये वीडियो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, और आप नए हो, आपने हमारे चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया है, हमें चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि ऐसे ही नए नए वीडियो मैं आपके लिए बनाता रहता हूँ।